हेलो फ्रेंड्स, हाउ आर यू? कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ आप सबकी दुआओं से। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ एक बर्ड, और वो बर्ड बहुत फेमस है, आप सब उसको जानते हैं। जी हाँ, मैं बनाने जा रही हूँ आपकी फेमस प्यारी क्यूट सी बर्ड ट्वीटी। ट्वीटी को मैं बनाने जा रही हूँ, तो मेरे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और देखिएगा ट्वीटी बनकर कैसी तैयार होती है और आपको कैसी लगती है। थैंक यू।